नमस्ते दोस्तों। तो चलो आज मैं दिखा रही हूँ हमारे हॉस्टल के मेस के डिनर में क्या था। तो जाते ही सबसे पहले मैंने ले ली थी यहाँ थाली और उसके साथ ले ली थी चम्मच। तो आज मिल रहे थे हमें छोले, तो यहाँ मैंने 2 चम्मच भर के ले लिया था। तो छोले लेकर मैं चली गई थी आगे और वहाँ मिल रहे थे ये पुलाव। तो पुलाव भी मैंने 1 चमचा भर के ले लिया था और पुलाव आज खाने में बहुत ही मस्त थे। फिर यहाँ 1 चमचा मस्त पुलाव लेके मैं चली गई थी रोटी लेने। तो रोटी मैंने 1 ही ली थी। फिर आगे जाके मैंने ली थी यहाँ मस्त मिर्ची और तीखी वाली मिर्ची, तो मेरी फेवरेट है, तो मैंने वो 2 ले ली थी। फिर मैं चली गई थी यहाँ छाछ लेने और छाछ भी आज बहुत मस्त ठंडी थी। तो ये रही मेरी फाइनल डिश, छोले पुलाव रोटी और उसके साथ मस्त ठंडी छाछ और तीखी मिर्च।